अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आज मैं आपको आपके सामने दिखा रहा हूँ कि स्पीड टाइपिंग कर रहा हूँ। ये मेरी थर्ड स्पीड टाइपिंग है जिसमें मेरी स्पीड अल्हम्दुलिल्लाह 40+ आ रही है। आपकी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले मैंने सेकंड टाइपिंग में FJ वाला ग्रुप किया था, मैं KDK वाला कर रहा हूँ। उसके बाद आएगा SLA, तो वो भी करें तो होम रो आपकी तकरीबन ये आपके सामने जब टाइपिंग कर रहा हूँ तो नीचे येलो येलो से नज़र आ रहे होंगे कि ये बटन दबाना है, प्रेस करना है। तो इस लाइन को होम रो कहते हैं। तो मुझे आज के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।